दोस्तों मेरी फिर एक नई वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों ये न्यूबॉर्न बेबी है, इनका भी 2.2 केजी है। फ्रेंड्स इनका अभी बर्थ हुआ था तो इनको डिस्ट्रेस होने लगा था, काफ़ी सांस लेने में प्रॉब्लम होने लगी थी, तो हमने इनको ऑक्सीजन लगाई थी। उसके बाद इनको गैस्ट्रिक आवाज़ कर दिया। अब आप देख सकते हैं एक नॉर्मल है और क्राई भी ठीक से कर रहे हैं फ्रेंड्स। तो जो लोग मेरे चैनल में नए हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और वीडियो में लास्ट तक बने रहें। अब ये देखिए दोस्तों कितने आराम से स्लीप कर रहे हैं फ्रेंड्स, सो चुके हैं ये। बाकी इनके वाइटल्स भी नॉर्मल हैं फ्रेंड्स। ये जो येलो कलर का लगा रखा है मैंने, ये टेम्परेचर प्रोब है। दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों ये अब सो गए हैं और आप देख सकते हैं ये बहुत ज़्यादा क्यूट हैं। अभी भी थोड़ा डिस्ट्रेस है हल्का सा, आप देख सकते हैं दोस्तों। ये अभी इनको मुझे रखना पड़ेगा और जब तक ये ठीक नहीं होते तब तक इनको इनकी माँ के पास शिफ्ट नहीं करेंगे। दोस्तों ये बहुत अच्छे तरीके से सो रहे हैं, थोड़ा इनको आराम हो गया था। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।